कभी कभी लगता है मोहब्बत सिर्फ उन लोगों को मिलती है जो उसे खोना नहीं जानते। और मैं हर मुस्कुराहट के पीछे अपना दर्द छुपाता रहा। एक लम्हा था जब तेरे साथ चलना ही मेरी मंजिल था। आज वही रास्ता मेरे कदम के पहचान कहीं मुझसे अनजान बन जाता है। मैंने हवा से तेरा जिक्र किया, उसने मेरे बालों को छूकर खामोशी का एक और पैगाम दे दिया। एक पुरानी कुर्सी बालकनी में रखी है, रोज शाम उस पर बैठ जाता हूँ। सूरज को धीरे धीरे डूबते देखता हूँ और सोचता हूँ क्या कहीं किसी और शहर में तुम भी इसी आसमां को देख रही होगी। क्या तुम्हें भी शाम का रंग कभी उदास कर देता होगा, या फिर मैं ही सिर्फ गुजरे हुए लम्हों का कैदी हूँ। हर परिंदा शाम से पहले अपने घर लौट आता है। बस मेरी यादें हैं जो हर रात और दूर निकल जाती है। मैंने एक पुराना रेडियो चलाया, उसमें हल्की सी सरगम बजने लगी। ना वो गीत नया था ना दर्द, मगर उसकी धुन में दिल के बंद दरवाजे फिर खोल दिए। मैंने तुरंत रेडियो बंद कर दिया, लेकिन यादों की आवाज बंद न हो सकी। कुछ गीत सिर्फ सुने नहीं जाते, वो जिए जाते हैं। और कुछ मोहब्बतें कभी खत्म नहीं होती, सिर्फ आदत बन जाती है। एक सफेद कागज मेरे सामने पड़ा था, मैंने सोचा आज सब कुछ लिख दूं। लिखूं के कितनी रातों तक नींबरी में माना बनी, लिखूं के कितनी बार दिल ने तेरा नाम लेकर खुद को ही तसल्ली दी। मगर करम ने पहला लफ्ज भी ना लिखा। शायद सबसे गहरा दर्द लफ्जों का मोहताज नहीं होता, वो सिर्फ आँखों में रहता है। आज भी जब बारिश के बाद मिट्टी की खुशबू हवा में घुलती है, दिल एक पल के लिए सब कुछ भूल जाना चाहता है। लेकिन यादें कभी इजाजत ही देती, वो हर खुशबू में, हर हवा में, हर शाम में, हर खामोशी में तुम्हारा नाम लिख देती है। मैं तुमसे कभी नाराज नहीं हुआ, नाराज तो शायद वक्त से भी नहीं। बस एक अफसोस सी हमेशा
महसूस हो तो समझ लेना कहीं कोई शख्स आज भी तुम्हारी मुस्कुराहट के लिए दुआ करता है। कोई जो अपनी हर खुशी हार कर भी तुम्हारी खुशी को जीत मानता है। और कोई जो आज तक ये नहीं समझ सका कि मोहब्बत की सबसे बड़ी सजा जुदाई नहीं होती। मोहब्बत की सबसे बड़ी सजा कभी कभी चुप रह जाना होती है। कभी कभी लगता है मोहब्बत सिर्फ उन लोगों को मिलती है जो उसे खोना नहीं जानते। और मैं हर मुस्कुराहट के पीछे अपना दर्द छुपाता रहा। एक लम्हा था जब तेरे साथ चलना ही मेरी मंजिल था। आज वही रास्ता मेरे कदम के पहचान कहीं मुझसे अनजान बन जाता है। मैंने हवा से तेरा जिक्र किया, उसने मेरे बालों को छू कर खामोशी का एक और पैगाम दे दिया। एक पुरानी कुर्सी बालकनी में रखी है, रोज शाम उस पर बैठ जाता हूँ। सूरज को धीरे धीरे डूबते देखता हूँ और सोचता हूँ क्या कहीं किसी और शहर में तुम भी इसी आसमां को देख रही होगी। क्या तुम्हें भी शाम का रंग कभी उदास कर देता होगा, या फिर मैं ही सिर्फ गुजरे हुए लम्हों का कैदी हूँ। हर परिंदा शाम से पहले अपने घर लौट आता है। बस मेरी यादें हैं जो हर रात और दूर निकल जाती है। मैंने एक पुराना रेडियो चलाया, उसमें हल्की सी सरगम बजने लगी। ना वो गीत नया था ना दर्द, मगर उसकी धुन ने दिल के बंद दरवाजे फिर खोल दिए। मैंने तुरंत रेडियो बंद कर दिया, लेकिन यादों की आवाज बंद न हो सकी। कुछ गीत सिर्फ सुने नहीं जाते, वो जिए जाते हैं। और कुछ मोहब्बतें कभी खत्म नहीं होती, सिर्फ आदत बन जाती है।
एक सफेद कागज मेरे सामने पड़ा था। मैंने सोचा आज सब कुछ लिख दूं। लिखूं के कितनी रातों तक नींबरी में माना बनी। लिखूं के कितनी बार दिल ने तेरा नाम लेकर खुद को ही तसल्ली दी। मगर करम ने पहला लफ्ज भी ना लिखा। शायद सबसे गहरा दर्द लफ्जों का मोहताज नहीं होता। वो सिर्फ आँखों में रहता है। आज भी जब बारिश के बाद मिट्टी की खुशबू हवा में घुलती है, दिल एक पल के लिए सब कुछ भूल जाना चाहता है। लेकिन यादें कभी इजाजत ही देती। वो हर खुशबू में, हर हवा में, हर शाम में, हर खामोशी में तुम्हारा नाम लिख देती है। मैं तुमसे कभी नाराज नहीं हुआ। नाराज तो शायद वक्त से भी नहीं। बस एक अफसोस ही हमेशा रहेगा के दिल भर कर बात करने से पहले खामोशी ने हमें अलग कर दिया। अगर कभी किसी तन्हा रात तुम्हारे दिल को बिना वजह बोझ महसूस हो, तो समझ लेना कहीं कोई शख्स आज भी तुम्हारी मुस्कुराहट के लिए दुआ करता है। कोई जो अपनी हर खुशी हार कर भी तुम्हारी खुशी को जीत मानता है। और कोई जो आज तक ये नहीं समझ सका कि मोहब्बत की सबसे बड़ी सजा जुदाई नहीं होती। मोहब्बत की सबसे बड़ी सजा कभी कभी चुप रह जाना होती है। कभी कभी लगता है मोहब्बत सिर्फ उन लोगों को मिलती है जो उसे खोना नहीं जानते। और मैं हर मुस्कुराहट के पीछे अपना दर्द छुपाता रहा। एक लम्हा था जब तेरे साथ चलना ही मेरी मंजिल था। आज वही रास्ता मेरे कदम के पहचान कर ही मुझसे अनजान बन जाता है। मैंने हवा से तेरा जिक्र किया, उसने मेरे बालों को छू कर खामोशी का
रोज शाम उस पर बैठ जाता हूँ। सूरज को धीरे धीरे डूबते देखता हूँ और सोचता हूँ, क्या कहीं किसी और शहर में तुम भी इसी आसमां को देख रही होगी। क्या तुम्हें भी शाम का रंग कभी उदास कर देता होगा, या फिर मैं ही सिर्फ गुजरे हुए लम्हों का कैदी हूँ। हर परिंदा शाम से पहले अपने घर लौट आता है। बस मेरी यादें हैं जो हर रात और दूर निकल जाती है। मैंने एक पुराना रेडियो चलाया, उसमें हल्की सी सरगम बजने लगी। ना वो गीत नया था ना दर्द, मगर उसकी धुन ने दिल के बंद दरवाजे फिर खोल दिए। मैंने तुरंत रेडियो बंद कर दिया, लेकिन यादों की आवाज बंद न हो सकी। कुछ गीत सिर्फ सुने नहीं जाते, वो जिए जाते हैं। और कुछ मोहब्बतें कभी खत्म नहीं होती, सिर्फ आदत बन जाती है। एक सफेद कागज मेरे सामने पड़ा था, मैंने सोचा आज सब कुछ लिख दूं। लिखूं के कितनी रातों तक नींबरी में माना बनी। लिखूं के कितनी बार दिल ने तेरा नाम लेकर खुद को ही तसल्ली दी, मगर करम ने पहला लफ्ज भी ना लिखा। शायद सबसे गहरा दर्द लफ्जों का मोहताज नहीं होता, वो सिर्फ आंखों में रहता है। आज भी जब बारिश के बाद मिट्टी की खुशबू हवा में घुलती है, दिल एक पल के लिए सब कुछ भूल जाना चाहता है। लेकिन यादें कभी इजाजत ही देती, वो हर खुशबू में, हर हवा में, हर शाम में, हर खामोशी में तुम्हारा नाम लिख देती है। मैं तुमसे कभी नाराज नहीं हुआ, नाराज तो शायद वक्त से भी नहीं। बस एक अफसोस हमेशा रहेगा के दिल भर कर बात करने से पहले खामोशी ने हमें अलग कर दिया। अगर कभी किसी तन्हा रात तुम्हारे दिल को बिना वजह बोझ महसूस हो, तो समझ लेना कहीं कोई शख्स आज भी तुम्हारी मुस्कुराहट के लिए दुआ करता है। कोई जो अपनी हर खुशी हार कर भी तुम्हारी खुशी को जीत मानता है। और कोई जो आज तक ये नहीं समझ सका कि मोहब्बत की सबसे बड़ी सजा जुदाई नहीं होती। मोहब्बत की सबसे बड़ी सजा कभी कभी
चुप रह जाना होती है। कभी कभी लगता है मोहब्बत सिर्फ उन लोगों को मिलती है जो उसे खोना नहीं जानते। और मैं हर मुस्कुराहट के पीछे अपना दर्द छुपाता रहा। एक लम्हा था जब तेरे साथ चलना ही मेरी मंजिल था। आज वही रास्ता मेरे कदम के पहचान कहीं मुझसे अनजान बन जाता है। मैंने हवा से तेरा जिक्र किया, उसने मेरे बालों को छूकर खामोशी का एक और पैगाम दे दिया। एक पुरानी कुर्सी बालकनी में रखी है, रोज शाम उस पर बैठ जाता हूँ। सूरज को धीरे धीरे डूबते देखता हूँ और सोचता हूँ क्या कहीं किसी और शहर में तुम भी इसी आसमां को देख रही